तो ये स्लीप स्टडी जो है वो क्या चीज़ है, उसके बारे में आप थोड़ा बताइए कि सबसे पहली डायग्नोस्टिक क्राइटेरिया होता है, उसमें हम एक कितने खर्राटे ले रहे हैं और कितनी ऑक्सीजन है वो सारी हम मापते हैं। उसके अंदर रिपोर्ट के अंदर साफ साफ ये हम चेक करते हैं कि 1 घंटे के अंदर हमारा कितनी बार सांस रुक रहा है। अगर 0 से 5 की रीडिंग आ रही है तो उसको हम नॉर्मल मानते हैं, लेकिन जब भी 5 से ज़्यादा आता है तो हमारी उसके अंदर मिनिमम जो ऑक्सीजन लेवल्स कितनी है, उसमें हार्ट रेट कितना जा रहा है, पल्स फ्लक्चुएशंस कितनी ज़्यादा हो रही है, ये सब हम स्लीप स्टडी टेस्ट के जरिए ही देखते हैं।